अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। तो ये आज का जो हमारा ट्रक आ गया, इसका जो टायर है वो चेंज करना है। तो अभी खान भाई जो वो स्पेयर टायर निकाल रहे हैं, तो चलिए देखते हैं कैसे लगाते हैं टायर। ये निकाल रहे हैं खान भाई स्पेयर टायर। 20 साल फौज में काम किया पाकिस्तान में। ये वाली गाड़ी है। ये निकाल रहे हैं हमारे खान भाई टायर को बाहर। बहुत ही पावर लगाना पड़ रही है। टायर स्टोन। ये खान भाई इस टायर का क्या करना है? ले लिया हमने ले लिया। ये वाला टायर हमने ख़रीद लिया भाई। खान भाई अभी बहुत सौदे बहुत लगाते हैं भाई। अभी इनको पूरा समझ आ गया। 20 साल काम किया फ़ौज में, फिर 40 साल आर्मी में, और अभी सऊदी अरब में आ गए। लाले दी जान पठान पश्तोवाड़ा चंगे सारे संगे दे। इसके ऊपर प्लास्टिक लोड है। प्लास्टिक का दाना इसके ऊपर लोड किया हुआ। अभी दोपहर के 12 बज रहे हैं। धूप चेक करो यार, बहुत ही ज़्यादा धूप है। खान भाई को सलाम है, इतनी धूप में काम करते हैं यार। बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैन है। ये वाला टायर हमने ले लिया। इसका कितना टायर फटा हुआ मड़ा? एक ये वाली गाड़ी का। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। तो ये एक ट्रक आ गया है। इसका पता नहीं टायर पंचर है या टायर चेंज करना है। देखते हैं अभी जो भी काम निकलता है आपको बताते हैं। वीडियो को पूरा देखें आप। इसके टायर जो है ना ये चेक करें, पूरी तरह से ख़त्म हो चुके हैं। ये अभी देगा खान भाई को नीचे डालने के लिए। ये लो खान भाई, नीचे डालो इसको। गर्मी बहुत है ना भाई। हाँ मुसीबत है ना ये बहुत बड़ी, इसलिए ये नीचे डालेंगे, फिर इसके ऊपर लेटेंगे। ये देखो भाई कैसे पंचर का काम होता है सऊदी अरब में। सऊदी अरब अल ताइफ और पाकिस्तानी पश्तून। पश्तून जिंदाबाद, किसान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। चेक करें आप भाई। आम आदमी जो है ना वो ये काम नहीं कर सकता भाई। इसके लिए ताकत चाहिए और एक्सपीरियंस चाहिए। और खान भाई के पास तो 15 साल का एक्सपीरियंस है। अभी इसको जैक है ना जो वो लगा दिए। अभी खान भाई लेके आएंगे मशीन टायर खोलने वाली, फिर इसका टायर खोलेंगे। ये चेक करें, जैक लगा दिया। अभी ये बिल्कुल फ्री है। तीन बजे का टाइम है अभी, दोपहर 3 का। इस गाड़ी का जो है ना वो स्पेयर टायर लगाना है, तो भी ये निकाल लिया स्पेयर टायर। इसको लेके जा रहे हैं दूसरी साइड पे।
इसके बाकी सारे जो नट हैं वो खुल गए हैं, इसके 2 नट नहीं खुल रहे यार। 2 नट जो हैं वो जाम हो चुके हैं, वो खुल नहीं रहे अभी। वो जो अभी टायर लगा हुआ है वो वाला निकाल के ये सामने जो टायर है ये लगा देना। अभी वो वाला टायर निकाल दिया, ये वाला टायर लगा दिया। ये टायर चेंज कर दिया, अभी नीचे से जैक निकालेंगे। ये एक और ट्रक आ गया, इसका देखते हैं कि टायर पंचर है या टायर चेंज करना है। इसके ऊपर जोतन पेंट का जो बर्मील है ना वो लोड है, जोतन का पेंट है सारा, चेक करें। जोतन का पेंट देख के जो ना वो पुरानी यादें ताज़ा हो गई, क्योंकि मैं भी पहले पेंट का काम करता था हाल खर्च में। तो ये जोतन का पेंट जो ना बहुत मैंने लगाया हुआ है, तकरीबन 4-5 साल जो ना ये पेंट लगाया उधर हाल खर्च में। तो ये देखने के बाद जो ना पेंट का जो काम करता था ना उसकी याद आ गई यार। वो पानी सुटो, वही है यार, पानी सुटो। हाँ ये है ना मेरे, ये अगर पुराना है तो मैं आपको गारंटी से देता हूँ, है ना, स्पेयर लगा। ये रियाज में होता है एसपी वाला पैसे, तो एसपी पाकिस्तान में जिस तरह लगा रहे हैं, तो ये भी ख़त्म हो जाएगा उसकी। इसका भी जो है ना वो पंचर नहीं लगाएंगे, क्योंकि जो पंचर है ना वो टायर की बिल्कुल साइड पे है। अभी ये वाली गाड़ी का जो है ना वो टायर चेंज करेंगे, बस स्पेयर टायर लगाएंगे। अभी इधर से निकालेंगे स्पेयर टायर। गाड़ी निकालोगे यार, ये इंसान का ये देना सही लगाया नहीं है, इतना भी सही लगा दिया तो ये गिना रहा है, ये रुकेगा नहीं। ये लोग बस सिर्फ वो वीडियो बना रहे हैं, ये बस टाइम पास कर रहे हैं भाई हम, थोड़ा